लड़का अपना टेम्पो लेकर समय यात्रा करते हुए अनजाने में प्राचीन काल में आ पहुंचता है, जहां एक भयंकर युद्ध छिड़ा हुआ होता है। जैसे ही वह वहां उतरता है, उसे कुछ सिपाही घेर लेते हैं और हमला करने की तैयारी करते हैं। तभी राजकुमारी वहां आकर उसकी जान बचाने के लिए सिपाहियों से भिड़ जाती है। युद्ध के दौरान एक सिपाही राजकुमारी पर वार कर देता है, जिससे वह गंभीर रूप से घायल हो जाती है। यह देख लड़का उसे तुरंत अपने टेम्पो में बिठाकर सुरक्षित स्थान पर ले आता है और उसकी मरहम पट्टी करता है। होश में आने पर राजकुमारी को एहसास होता है कि लड़के ने उसकी देखभाल की है। इस पर वह थोड़ी नाराजगी जताते हुए कहती है कि उसने बिना अनुमति उसे छुआ। दोनों के बीच एक पल के लिए नजरें मिलती और एक अजीब सी खामोशी छा जाती। कुछ समय बाद सेनापति वहां आता है और लड़के को बताता है कि वह समय यात्रा करके उनके युग में आ चुका है। अब उसे भी इस युद्ध का हिस्सा बनना पड़ेगा ताकि वह अपने अस्तित्व को यहाँ साबित कर सके। आगे की कहानी देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए।